नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल मेक योर लाइफ इजी में। आज मैं आपको एक ऐसी बीमारी के बारे में बताऊंगी जो सामान्य रूप से देखी जाती है और वह बीमारी है खांसी। हाँ, खांसी एक ऐसी बीमारी है जो बदलते मौसम के अनुसार देखी जाती है। बहुत सारे लोग खांसी से घबरा जाते हैं और दवाइयाँ ले आते हैं, परंतु उससे क्या होता है कि खांसी तो नहीं मिटती और कफ हो जाता है। क्या आप जानते हैं कि आप अपनी खांसी का इलाज अपने ही किचन में कर सकते हैं और विश्वास करिए, सिर्फ और सिर्फ 3 दिनों में आप अपनी खांसी को दूर भगा सकते हैं। साथ के साथ जो खांसी से कफ होता है वह भी सिर्फ और सिर्फ 3 दिनों में ठीक हो जाएगा। आइए अब जान लेते हैं कि इसका इलाज में कौन सी औषधि की ज़रूरत होती है। वह है लहसुन। जी हाँ, आप अपनी खांसी का इलाज अपनी रसोई में रखे लहसुन से कर सकते हैं। लहसुन में आवश्यक तत्व एलिसीन होता है, जिसमें बैक्टीरिया रोधी, वायरस रोधी, फंगस रोधी गुण पाया जाता है। लहसुन में वायरस रोधी गुण पाया जाता है। यह एक एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। लहसुन एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे किचन में रहती ही है। लहसुन जो कि आपके खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ आपकी बीमारियों को मिटाने में भी सहायता करता है और इस नुस्खे का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो आइए जान लेते हैं कि हमें इसका प्रयोग कैसे करना है और इसमें क्या क्या सावधानियां रखनी है। तो हमें करना क्या है कि लहसुन लेना है और लहसुन की 7 से 8 कलियां लेकर उसको तवे पर सेकना है। पलट कर सेक लें ताकि वो अच्छी तरह से सिक जाएं। फिर इन कलियों को छील लें। छील के एक एक कली गरम ही खा लें। इन कलियों को खाने के बीच में आपको पानी नहीं पीना। जी हाँ, पानी बिल्कुल नहीं पीना है। तो पानी कब तक नहीं पीना है? जब तक कि पूरा 1 घंटा नहीं हो जाए। अगर आप इस बीच में या इसके बाद में पानी पी लेते हैं तो आपको इस औषधि का कोई भी फायदा नहीं होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि आपको 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है। अगर आपको यह नुस्खा पसंद आया है तो कमेंट कर बताइए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस लाते रहें।